और बता दें, आज जम्मू कश्मीर में एक बड़ी कामयाबी मिली है क्योंकि लश्कर का एक गैर कश्मीरी हिंदू आतंकवादी पुलिस के शिकंजे में आया है। खुद जम्मू कश्मीर पुलिस के आईजी इसे आई ओपनर मान रहे हैं। चेक शर्ट में चेहरे पर नकाब पहना ये लश्कर आतंकी संदीप शर्मा और भाग रहे हैं। ये पहला हिंदू आतंकी है जो लश्कर जैसे आतंकी संगठन के लिए काम करता था। 28 साल में पहली बार कोई गैर कश्मीरी आतंक के आरोप में पकड़ा गया। जम्मू कश्मीर पुलिस ने इसे अनंतनाग से गिरफ्तार किया। संदीप अनंतनाग में 1 जुलाई को बशीर लश्करी के एनकाउंटर के दौरान उसी घर में छिपा था। संदीप शर्मा एनकाउंटर में तो जिंदा बच गया, लेकिन अब पुलिस के हत्थे चढ़ गया। जहां तक संदीप के गिरफ्तार होने का ताल्लुक है, इससे आई ओपनर। उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर का रहने वाला संदीप शर्मा 2012 से कश्मीर घाटी में काम करता था। कश्मीर में काम करने और हिंदू पहचान छुपाने के लिए उसने अपना एक और नाम रखा था आदित्य। एटीएम लूट, हथियार लूट समेत 3 बड़ी आतंकी घटनाओं में संदीप शर्मा का हाथ था। पुलिस हर एंगल से इस केस की जांच कर रही थी। ये बंदा सिर्फ एटीएम लूटिंग में मुलविस नहीं था, बल्कि ये एक्टिव मिलिटेंट एक्शंस में इन्वॉल्व था। संदीप शर्मा गर्मियों में तो कश्मीर घाटी में रहते हुए वेल्डिंग का काम करता था। सर्दियों में पंजाब के पटियाला चला जाता था। ये पहला गैर कश्मीरी हिंदू आतंकवादी संदीप कुमार शर्मा है कौन? देखिए, जम्मू कश्मीर पुलिस ने गृह मंत्रालय को इस पूरे मामले में रिपोर्ट सौंपी है। ये बेहद अहम मामला है। लश्करी के एनकाउंटर के समय इस शख्स की, इस संदीप शर्मा की गिरफ्तारी हुई। ड्राइवर के तौर पर काम कर रहा था। ये बशीर लश्करी के ड्राइवर के तौर पर संदीप काम कर रहा था। कैशवैन लूट में शामिल था आतंकी संदीप और इसी से इसके धीरे धीरे संपर्क स्थापित हुए लश्कर से, क्योंकि ये लूट का पैसा लश्कर तक पहुंचाता था। एटीएम लूटने में इतनी महारत इसको हासिल थी कि लश्कर ने इसे तुरंत रिक्रूट किया। अनंतनाग से संदीप शर्मा की गिरफ्तारी हुई है और पुलिस के भी होश उड़े हुए हैं कि गैर कश्मीरी और हिंदुओं को भी लश्कर आतंक के जाल में फंसाने से बाज नहीं आ रहा। यूपी के मुजफ्फरनगर का रहने वाला है संदीप शर्मा। ये है एबीपी न्यूज, आपको रखे आगे।